सो गाइस आप लोग सब कैसे हो? आज अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू करेंगे बोट बेस 220 हेडफोन। मेरा नाम है आकाश, आप देख रहे हैं बेस रियल टाइम। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बॉक्स को देखने को मिलता है ब्लैक कलर का एंड पॉलिश मेटल सुपर एक्स्ट्रा बेस। उसके बाद 3.5 mm गोल्ड प्लेटेड जैक। उसके बाद 1 बटन माइक एंड टैंगल फ्री। इसे कुछ लिखा हुआ है इन ईयर हेडफोन ब्लैक एंड एक्स्ट्रा एयरबड एंड इधर बूट प्लग इन निर्मला एंड इस तरफ भी वही लिखा हुआ है एंड 220 मॉडल नंबर बोस का। सो देख सकते हैं। अभी ओपन करें। ओपन करने के लिए इस तरफ इसको निकलना होगा। मेरे पास ट्राइपॉड नहीं है इसलिए मैं ऐसे करता हूँ हाथ से वीडियो। सो ओपन हो गया। सो देख सकते हैं एक्स्ट्रा एयरबड कितना दिया। नीचे और भी है, देख सकते हैं। इधर 2 है, उसके बाद इसमें बहुत है, तो काउंट करता हूँ कितना दिया है। देख सकते हैं कितना ईयरबड एक्स्ट्रा दिया है। इसके बाद इधर 2 है, इसको भी ओपन करता हूँ। अरे ओपन हो जा। सो अभी काउंट करेंगे कितना दिया हुआ है। सो इसमें 2 एक्स्ट्रा दिया लगा हुआ है। एक, इसके बाद 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 दिया हुआ है। वो ये है कलर में लगाने के लिए, कुछ सॉन्ग सुनने के लिए और जॉगिंग करने के लिए इसको लगा सकते हैं कॉलर में। सो अभी देखेंगे हेडफोन का क्वालिटी। सो देख सकते हैं कितना अच्छा दिया हुआ है। कलर देख सकते हैं कितना अच्छा। इसके बाद 3.5 mm जैक दिया हुआ है गोल्डन कलर का। सो अभी ओपन करेंगे। देख सकते हैं कितना अच्छा। सो इसको रखेंगे साइड में। अभी ईयरबड को साइड हो जा। तो अभी इसको फोकस करेंगे। देख सकते कितना अच्छा स्पीकर दिया हुआ है, बोट लिखा हुआ है। सो गाइस इसका प्राइस है 500 एंड 1 ईयर्स वारंटी भी है। काफ़ी कलरफुल दिख रहा है, देख सकते कितना कलरफुल लग रहा है। सो इधर है 1 बटन, इसमें नेक्स्ट कर सकते हैं सॉन्ग को एंड कॉल को काट एंड रिसीव भी कर सकते हैं इस बटन से। एक ही बटन दिया हुआ है एंड इसमें एक है, इधर भी इसमें कुछ बटन नहीं दिया हुआ है, ऐसे ही। सो काफ़ी अच्छा साउंड क्वालिटी है, बेस काफ़ी अच्छा है। प्रोसेस करना चाहो तो मेरा डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है फ्लिपकार्ट एंड अमेज़न का। सो देख सकते हैं चेक करके कैसा लग रहा है आपको। सो मेरे को कमेंट में बताइए। सो गाइस वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।